हाय फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त। मेडिसिन इन्फॉर्मेशन फ्री एडवाइस में आपका स्वागत है। तो चलते हैं हम लोग चेस्ट एंड कोल्ड एंड फ्लू। यह टैबलेट एक संयोजी दवा है जो कि इसका मिश्रण जो है, इसका कंटेंट साल्ट मिला हुआ है पैरासीटामोल, फेनोरोफेनिन हाइड्रोक्लोराइड और कैफीन, डिफेंड्रामाइन और हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट। तो यह एक बहुत ही शानदार कॉम्बिनेशन है और सिप्ला कंपनी का बनाई हुई ब्रांड है जो कि चेस्ट एंड कोल्ड क्या है, जानिए इसके उपयोग और साइड इफेक्ट। टैबलेट इन 3 दवाओं का मिश्रण है जो कि इसका मेन कॉम्बिनेशन है पैरासीटामोल, फेनोरोफेनिन हाइड्रोक्लोराइड, कैफीन डिफेंड्रामाइन। तो ये पैरासीटामोल बुखार के लिए, फेनोरोफेनिन जो है आपकी नाक बहती के लिए, और कैफीन जो मिला हुआ है, ये कैफीन जो है कैफीन जो होता है ये कॉफ़ी का एक रासायनिक सूत्र है। डिफेंड्रामाइन जो कफ सिरप में यह लिक्विड पाया जाता है, उसे यह मिलाया गया। तो इसमें कोल्ड एंड फ्लू यानी सर्दी, खांसी और बुखार, आप तीनों में इसे आप यूज कर सकते हैं। तो यह एक बहुत ही अच्छी संयोजी दवाओं का मिश्रण है जो कि सर्दी के लक्षण जैसे बहती नाक, छींकना, आँख से पानी आना और गले के दर्द और खराश, बुखार से दर्द जैसी समस्याओं से राहत पाने के लिए उसे उपयोग किया जाता है। जैसे हम नदी में नहाते हैं, नया पानी आ जाने के बाद हमारे आँखों में लालीपन दिखाई देना या आँख जो है सूजन हो जाता है, एलर्जिक जैसी समस्या हमें हो जाती है, जो कि कोल्ड एंड फ्लू यानी सर्दी खांसी, पहले मौसम की बरसात यानी पहले ही मौसम की बरसात में जो बुखार की समस्या होती है, जो कोल्ड एंड फ्लू सर्दी जैसी समस्या होती है, उसके लिए यह बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। ये चेस्ट एंड कोल्ड एंड फ्लू यह एक संयोजी मेडिसिन है और इसका जो उपयोग सामान्य डोज है, ये 24 घंटे में ये 3 बार ले सकते हैं, यानी 24 घंटे में 4 बार, जो कि 6 घंटे के अंतराल पर यह डॉक्टर की देखरेख पर यह दवा आपको लेनी है। और जब भी इस दवा को उपयोग करें तो आप एक बार नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें, उसके बाद ही इस दवा का उपयोग करें। अच्छा, साथ ही साथ दोस्तों, यह वयस्कों के लिए एक गोली सुबह शाम लेनी है, यानी सुबह शाम बोल रहे हैं कि 6 घंटा के अंतर पर लेनी है। और यह जो है सिरप, टैबलेट और कैप्सूल तीनों प्रारूप में उपलब्ध है। बच्चों की खुराक के लिए आप डॉक्टर के अनुसार ही इस दवा का उपयोग करेंगे। और किसी अन्य बीमारी जो कि इसकी साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकती है, तो गर्भावस्था और स्तनपान कराने वाली महिलाओं और हृदय रोग के या दिल के बीमारी, ड्राइविंग के दौरान, मधुमेह जिसको शुगर है, किडनी रोग, लिवर के रोग को इस दवा का यूज नहीं करानी है। जब भी उन्हें दें तो उसे एक बार ज़रूर डॉक्टर से संपर्क करने के बाद ही इस दवा का उपयोग कर पाएंगे। ज़्यादातर इसका साइड इफ़ेक्ट जो है अस्थायी रूप से होता है, जो कि समय पर अपने आप ठीक हो जाता है। और इसका साइड इफ़ेक्ट सामान्य रूप से मुंह सूखना, दस्त की समस्या, घबराहट, थकान, एहसास होना और किसी प्रकार का एलर्जी, थोड़ा बहुत एलर्जी की समस्या आपको देखने को मिल सकता है। बाकी वैसी कोई दिक्कत नहीं है। तो आप चेस्ट एंड कोल्ड फ्लू आप बेधड़क आप यूज कर सकते हैं। बस इसे समझनी है कि जब भी यह दवा लें तो एक नियमित समय तक लें, एक डॉक्टर के देख रेख पर लें कि यह कितने दिन तक आपको लेने की ज़रूरत है, और बेवजह यह दवा को नहीं लेनी है। जब इस तरह का समस्या हो, सर्दी, खांसी, बुखार यानी कोल्ड फ्लू, सर्दी, खांसी, बुखार जैसी समस्या, पहले मौसम की बरसात में जो नाक उक बहने जैसी समस्या होती है, उसमें आप इसे बेधड़क यूज करें। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। तब तक के लिए अलविदा। मेडिसिन इन्फॉर्मेशन फ्री एडवाइस में आपका स्वागत है।